राधा शहर से अपने गांव लौट रही थी, लेकिन रास्ता सुनसान और डरावना था। अचानक 3 बदमाशों ने उसका रास्ता रोक लिया और बुरी नज़र से देखने लगे। पास के पेड़ पर बैठा बंदर ये सब देख रहा था और उसका खून खौल उठा। बंदर ने छलांग लगाई और बदमाशों पर टूट पड़ा। उसने पथराव किया, नाक में दम कर दिया। बदमाश डरकर भाग खड़े हुए। राधा की जान और इज्जत दोनों बच गई। बंदर ही उसका हीरो बन गया। तुमने मेरी इज्जत बचाई, मैं जिंदगी भर तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगी।